Hi guys, welcome to Gorilla Strategy video for MH Law CET VES 2021. Exam date has been announced 4th and 5th of October is your exam and official website पर भी नहीं है but उदय सामंत जी ने कल conference में announce कर दिया है कि CET का exam जो law 3 years का है वो 4th and 5th of October को होने वाला है और उसको लेकर video मैंने कल ही बना दिया था. So if you have not watched that video, kindly go and watch that video. So it's high time to start your preparation. So basically in this video we look at complete timetable for your next remaining days for the preparation part, and with regards to your preparation you have to work on all the parameters, like you have to work on the full course, your mock test, GK program, CET heist workshop we are starting very soon, so about this I'll guide you further. Score target has to be 110 or 120 plus. So all the video lectures 2 times you have to watch, all the questions you have to practice from your books 2 times minimum, GK boosters workout you have to do, all the puzzle video you have to do. Itna karne ke baad aapka jo CET heist ka workshop chalu hone wala hai उसको भी ज्वाइन कर लो, सब तरीके से आपकी प्रिपरेशन अच्छे से हो जाएगी एंड डेफिनेटली यू विल बी हिटिंग 100 प्लस स्कोर इन योर सीटी एग्जाम एंड ऑब्वियसली एंड अप विद द टॉप लॉ कॉलेजेस. जीएलसी मुंबई आईएलएस ये टारगेट करके चलो, उसके बाद जो भी कॉलेज मिलता है अपने स्कोर पे डिपेंड करेगा. ऑलराइट, नाउ आई एम गिविंग यू द कंप्लीट टाइम टेबल, डेज वर्सेस प्रिपरेशन. 4th-5th को एग्जाम है तो रफली 20-25 डेज वी हैव इन आवर हैंड फॉर द प्रिपरेशन पार्ट. तो ये टाइम टेबल अगर फॉलो करोगे तो डिसेंट लेवल पे स्कोर आएगा और अच्छे से रिग्रेसली फॉलो करना इसको. But before you start your preparation, I want you to write minimum 2 mock tests. Full length 2 mock tests likho. You will get to know what is the difficulty level, varieties of question, and you will get familiar with the interface. So, ye kaam aapko sabse pehle karna hai, preparation chalu karne se pehle. Day wise, maine preparation ko target kiya hua hai. And all the section you have to touch, logic, GK, English, legal aptitude, minimum 10 to 12 hours ki preparation karne ka time aa gaya hai. To abhi tak preparation agar aap nahi kar rahe the, to full fledged mein chalu ho jao. Aur ye date aapki final date hai. So day 1 sitting arrangement linear, Jan month's videos, business GK workout, इसमें भी आपको जो boosters final questions का है वो complete करना है, reading comprehension and contract act. Now RC को लेकर daily का आपको 5 RC practice में रख लो, minimum 5 RC. कहाँ मिलेगा RC आपको? I'll guide you further. Handouts एक तो है आपके पास और book भी है, e-books या books जो भी आपने join किए minority. Day 2 circle and distribution arrangement, then again Jan month का current affairs का video देखना है and बूस्टर्स पे काम करना. नाउ जैन मंथ में देर आर 4 वीडियोस, वीक 1, वीक 2, वीक 3, वीक 4. तो वीक 1, वीक 2 आप फर्स्ट डे को देखो एंड वीक 3, वीक 4 आप सेकेंड डे. सो इनिशियली जीके पे स्लोली काम करना है एंड फॉर इंग्लिश RC रिविजन एंड 5 RC प्रैक्टिस, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट. थर्ड पे आपका अल्फाबेट टेस्ट, फैब मंथ का करंट अफेयर्स, देन अगेन बूस्टर्स, फिलअप, लॉ ऑफ टॉट्स. फोर्थ डे आपका कोडिंग डिकोडिंग, then GK, paragraph jumble from English, then thoughts. Day 5 पे syllogism, then again GK, grammar rule, IPC. So जितने भी टॉपिक मैंने लिस्ट किए ये हॉट टॉपिक है जो एग्जाम में मोस्ट एक्सपेक्टेड है और ये आपको पहले प्रिपेयर करना चाहिए, इस पर ही काम करना चाहिए स्कोर वाइज एंड इफ यू वॉन्ट टू हिट गुड स्कोर. डे 6 आपको मॉक 3 एंड मॉक 4 लिखना है. जो भी आपने फर्स्ट 5 डेज प्रिपरेशन की है मॉक लिख के देखो कि पहले और दूसरे मॉक टेस्ट से स्कोर कितना बढ़ा आपका. ओके, likewise day 7, 8, 9, 10 all these topic you have to work on. Day 7 onwards March month का पूरा videos आपको एक ही दिन देखना है, फिर April month में June, उसके बाद आपका static GK को लेकर 1000 plus question का जो booster है उस पर workout करना है. अगर पूरे साल GK नहीं पढ़ा है it's okay, but अगर इतना करके जाओगे तो definitely decent score आएगा. मैंने score target बता दिया है 100 plus, 110 से 120 का score लेके चलना है अपने को. Day 10 is the time जब आपको revision पे काम करना है, logic पे जितना भी आपने workout किया हुआ है और जो इंग्लिश के एरिया है उस पर तो काम करना ही है. डे 11 अगेन 5-6 मॉक टेस्ट, उसके बाद डे 12, 13, 14, 15 ये सारे टॉपिक आपको कंप्लीट करने हैं. मॉक 7, 8, 9, 10 पे वर्कआउट करना है, लीगल में रिवीजन करना है ज़्यादा करके एंड जीके में भी रिवीजन चालू हो जाएगा 14-15 डेज के हिसाब से एंड ऑल दिस टॉपिक यू हैव टू प्रिपेयर फॉर द लॉजिक एंड द जनरल अवेयरनेस. सो दिस इज योर कंप्लीट टाइम टेबल. प्लीज पॉज द वीडियो या तो वीडियो को घुमा फिरा के 2 बार देख लेना अगर कुछ समझ में नहीं आया तो, और ये सब लिस्ट आउट कर लेना. ये सारे टॉपिक पे अगर आप रिग्रेसली काम करोगे इन द रिमेनिंग डेज आराम से अच्छा स्कोर सीटी में लेके आओगे और अच्छे कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा. सो आफ्टर अनाउंसिंग द एग्जाम डेट सबके कॉल आ रहा है, सर मेरा ये प्रिपरेशन बाकी है, मुझे ये प्रॉब्लम आ रहा है, पार्शली प्रिपरेशन की थी अभी तक वेट करता कि एग्जाम की डेट आएगी, तो ये सारे क्वेरी आ रहे हैं. तो प्रिपरेशन कैटेगरी आप कौन सी कैटेगरी में आते हो टेल मी इन द कमेंट बॉक्स. जस्ट आपने प्रिपरेशन चालू किया हुआ है, पार्शली प्रिपरेशन कर रहे हो, लैकिंग इन योर प्रिपरेशन पार्ट, डन विद द प्रिपरेशन बट वर्किंग ऑन द मॉक, या तो मॉक टेस्ट में स्कोर ही नहीं आ रहा है 80, 100, 110, 120, क्या स्कोर आ रहा है आपका,
कमेंट में लिख के मुझे बताओ। सबसे ज्यादा डेंजर जोन में तो वो स्टूडेंट है जिसका स्कोर 40, 50, 60, 65, 70 यहाँ पे रैम्बल कर रहे हो, तो फिर बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा आपके रियल एग्जाम में परफॉर्म करना। सो जो मैंने बताया आपको इनिशियली, फुल कोर्स पे फुल काम करो, मॉक टेस्ट पे काम करो, जीके पे काम करो, सीटी हेस्ट लाइव वर्कशॉप ज्वाइन करो जो अभी चालू होने वाला है आपका, और टारगेट ये लेके चलो, ये अगर मॉक में स्कोर आना चालू हो गया तो डेफिनेटली आप सीटी में टॉप मारोगे, तो फिर ये स्कोर तो डेफिनेटली जो मॉक में आ रहा है वो आपके रियल एग्जाम में भी आएगा। सो जोज हुआ जस्ट स्टार्टिंग देयर प्रिपरेशन, स्टार्ट विद दी मॉक टेस्ट एंड सारे वीडियोस को 2 times देखने हैं, प्रैक्टिस करने हैं, क्वेश्चन जीके पे काम करना है, एनालिसिस पे काम करना है आपको, और सीटी हाइस्ट जो अपना लाइव सेक्शन है वो ज्वाइन कर लो। इतना करते हो तो डिसेंट स्कोर अपना आएगा। जितने लोग पार्शल प्रिपरेशन पे हो और जितने लोग का स्कोर नहीं आ रहा है, ये दो अगेन एक डेंजर जोन है। तो जो भी स्टूडेंट ये कैटेगरी में आते हैं, प्रिपरेशन पे थोड़े कंसेप्ट पे काम कर लो अच्छे से, तो स्कोर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, और एनालाइज करो कि कौन से टाइप के क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम हो रही है, कहाँ पे टाइम वेस्ट कर रहे हो। एंड दूसरा, अगर आपका मॉक स्कोर नहीं आ रहा है, सो काइंडली वॉच माय एमएच लॉ सीईटी 2021 मॉक टेकिंग स्ट्रेटजी वीडियो बाय मेनुअर, ये यूट्यूब पे आप टाइप कर लेना, ये वाला वीडियो आप अच्छे से देख लेना। उसमें मैंने बहुत अच्छे से बताया कैसे आप स्कोर को मैक्सिमाइज कर सकते हो, हाउ यू कैन डील विद द क्वेश्चन एंड हाउ यू शुड टॉगल थ्रू द मॉक टेस्ट। नाउ लेट मी गाइड यू विद रिगार्ड्स टू द प्रोग्राम एंड सीईटी हाइस्ट वर्कशॉप। और इट्स काइंडली लॉग ऑन टू manuvalue.com वेबसाइट बाय ऑनलाइन लॉ एंट्रेंस में आ जाओ, एंड दिस इज हाउ योर पेज विल ओपन, फुल कोर्स बुक्स मॉक टेस्ट सेक्शनल, फुल कोर्स में जाओ, एंड हियर यू कैन सी एमएच लॉ सीटी 3 years। सो आफ्टर सीटी एग्जाम डेट प्राइस हैज बीन रिड्यूस्ड, इन दिस प्रोग्राम यू विल बी गेटिंग कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स, हैंडआउट्स, मॉक टेस्ट सब कुछ मिल जाएगा। जस्ट क्लिक ऑन द व्यू डिटेल्स, 20 मॉक टेस्ट विच इंक्लूड्स योर 10 फुल लेंथ एंड 10 सेक्शनल एंड मिनी मॉक, 83 हैंडआउट्स, 204 वीडियो लेक्चर्स। एंड फॉर सीईटी हाइस्ट जस्ट स्क्रॉल डाउन, फुल कोर्स में स्क्रॉल डाउन करोगे लास्ट में आओगे, तो एमएच लॉ सीईटी 3 and 5 years 2021 सीईटी हाइस्ट, ये लाइव लेक्चर होगा आपके, 10 लेक्चर होंगे इसके अंदर, विच इंक्लूड्स योर 1 इंग्लिश लेक्चर, 1 जीके, 1 लीगल, एंड रेस्ट ऑफ द सेशन विल बी फॉर पजल ट्रेडिशनल रीजनिंग। मतलब ये सेशन में वो चीजें कवर होगी जो आपको एक्चुअल एग्जाम में फेस करने वाले हो आप, इस टाइप के वर्कशॉप, इस टाइप के लेक्चर्स कवर होने वाले। सो इफ यू हैव डन विद योर प्रिपरेशन, मॉक टेस्ट अच्छे से लिख के हो गया फिर भी स्कोर नहीं आ रहा है, सीटी हाइस्ट ज्वाइन करो लाइव वर्कशॉप। सो अबाउट दी वर्कशॉप, कंप्लीट टाइम टेबल विल बी गेटिंग टुमारो, सीट बहुत कम है तो फटाफट बुक कर लो, अदरवाइज सीट फुल हो जाएगी तो फिर डिफिकल्ट होगा आपको सेशन ज्वाइन करना। लाइकवाइज इफ यू विल गो बैक, तो आपका मॉक टेस्ट है, मॉक टेस्ट तो मस्ट है यार, बिना मॉक टेस्ट लेके एग्जाम मत जाना, नहीं तो बहुत बड़ी मिस्टेक करोगे। देन लाइकवाइज आपका सेक्शनल कोर्स, कोई सेक्शन में आपका वीक है लॉजिक इंग्लिश लीगल को लेके, यू कैन ज्वाइन द सेक्शनल कोर्स। एंड या बुक्स अगर नहीं है तो बुक्स के लिए जो मैं बोल रहा था क्वेश्चन दो बार प्रैक्टिस करनी है, सो अगर आप बुक ऑर्डर करते हो विद इन वर्किंग 7 days आपके घर पे कुरियर हो जाएगा, आप इंडिया में कहाँ पे भी रहते हो कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड इन केस इफ यू वांट टू ज्वाइन ई बुक्स, तो ई बुक्स भी चेकआउट कर सकते हो। सो ऑल दिस प्रोग्राम लिंक आई हैव मेंशन द डिस्क्रिप्शन, काइंडली चेक द डिस्क्रिप्शन, यू कैन डायरेक्टली क्लिक एंड चेकआउट ऑल दी प्रोग्राम्स। ऑलराइट गाइस, दैट्स ऑल इन दिस वीडियो। आफ्टर दी सीटी डेट, जितने लोग पैनिक हो रहे हो, प्रेशर में हो, तो मॉक में स्कोर नहीं आ रहा है आपका, प्रिपरेशन को लेकर के डर लग रहा है, सो डोंट नीड टू वरी, डोंट नीड टू टेक प्रेशर, मोटिवेट रहो, जो जो मैंने गाइडलाइंस दी है इस वीडियो में अच्छे से उसको फॉलो करो, स्कोर अपना आएगा। वीडियो अगर नहीं समझा तो वापस रिवाइंड करके देख लेना, और भी कोई डाउट एंड क्वेरी है कोई टॉपिक पे आपको, यू वांट मी टू मेक द वीडियो, सो कमेंट में लिख दो, आई डेफिनेटली वर्क ऑन द सेम। एंड सीटी हाइस्ट वर्कशॉप अगेन, उस पर भी कल वीडियो आ जाएगा, यू कैन स्टार्ट ज्वाइनिंग दी वर्कशॉप, बिकॉज सीट्स बहुत लिमिटेड है उसको लेकर के। एंड एज आई मेंशन, फॉर द फुल कोर्स, सेक्शनल कोर्स, मॉक टेस्ट एंड ई बुक्स को लेकर के लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। सो अभी डेट आ गई है, एंड बीइंग एन इंडियन स्टूडेंट, द मोमेंट वी गेट द टाइम टेबल, डेट आ गई है एग्जाम की, तो अपन प्रिपरेशन चालू करते हैं और फोल्ड के रख देंगे अपन इस बार, ठीक है। सो ऑल द वेरी बेस्ट, थैंक यू।